देखिए गाइज, ये मैं माल मंगाया हूँ। विक्टस कंपनी का माल आया है। SWR इधर ये फिटिंग है 3 इंच का है, इधर 4 इंच का है। सब फिटिंग SWR है। ये सेरा का सीट है। ये मेरा हेल्पर है। इधर भी पाइप कुछ है, इधर भी पाइप कुछ है। और ये हमारा बाथरूम है, लैट्रिन है। इसी में काम करना है। ऐसा लैट्रिन बाथरूम 5 है। ये वाला साइफन है PVC। सेरा का सीट है। फिर आपको हम आगे वीडियो में दिखाएंगे कैसे काम हुआ है, कैसे नहीं, कैसे करके बताएंगे आपको हम।